हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। जय जगन्नाथ, जय माँ समलेई। आपण मैंने केंता अच्छन आम समस्ते बहुत भल अच्छु। आशा कर आपण मैंने भी बहुत भल थे। आज हमको जीवार अच्छे हरिद्वार ट्रेन थी। तो यहाँ आम सकालू सकालू आसबू तो सब सारनी और रुटी तरकारी बनई थी। आईटा तरकारी लगे कोबी काटुनी आ सब बनाबारटा भी अने देखन। तार यहाँ चली मोर कपड़ा पैकिंग बैग थी। सब कपड़ा लदा भर दौचे गधा गुड़ा सब सर न। तारपर यहाँ हमें बाहरी गलु घर आते हड़बड़ी थिला जे मैं फोटो वीडियो किसी करना पारिन। ट्रेन बहुत माने जल्दी थिला तो हमें यहाँ जल्दी जल्दी बाहरी गलु। यहाँ पहुँची गलु हमें रायगढ़ स्टेशन न। तो स्टेशन न यहाँ वीडियो कर देती। यहाँ देखुन घिना बिचना काँ काण करूँ ट्रेन थी खाइबार लगी। यहाँ मुझे सब आड़े टिके कर देसी कहली। आते हड़बड़ी थी आसलु जे पूरा 10-15 मिनट खाली हमार हाथे टाइम थिला। बहुत जल्दी जल्दी थी आसिक हमें ट्रेन बसनु बोले आम किसी भी वीडियो कर ना पार्ली। पहला ट्रेन लेट अच्छे कहते बाकी एत जल्दी ट्रेन हो गला जे हमको बहुत हड़बड़े कर आसबार के पड़ला। हमें आसी गलु। हमें तो भावुन कि ट्रेन लेट हो हमें ना पाई पारू ना क्या कहीकि। यहाँ देखो मुझे वीडियो कर भी कहली सब यहाँ टिके वीडियो करवार लगी बहरे देन मोबाइल। यहाँ हमर गाँव गोटे बाबूटे हमको आनी थी हमर माने स्टेशन तक गाड़ी बसई बोले। आईटा हूँ देखुन रायगढ़ स्टेशन। यहाँ रायगढ़ रेलवे स्टेशन। तारपर यहाँ हमें गाड़ी के चढ़ी गलु। यहाँ गाड़ी उपरक ट्रेन तुम्हें यहाँ करे हमटा तले तले थिला तीनटा सबू। तो यहाँ वीडियो टी कर देसी कहली वीडियो टी कर देछे।
तापर एटा हमें खाऊँ रोटी तरकारी 2:30 पाखापाखि होइजिथिलान हमें तो 1 बजे बसलु ट्रेन आ घर आसब हड़बड़े करी बेले आ खाना पीना के भल ना लगे तो एटा हमें देखुन बने करी गइथिनी एटा सब खाई दउछु केन के गुटे जिमी आमी कहबो बोले ना कह घर जतेटे पुता थिसी जे खाए ना सरे आ केते हड़बड़ी थी हम बाहरनु जना कह जल्दी नहीं थी तो के आने हमें ट्रेन छाड़ी दी थी तो हमें जे भी ना पाई थी तो एते दिन भी टिकट करथिलु आ तो एटा हमें जल्दी जल्दी आबार थियो खाई भी ना थे भल से तो एटा खाई दउछु हम बाबू खाइथिला एटा हमें दुई जन खाउथनु वीडियो टिके कर देथिला तापर एटा देखुन ट्रेन भितर टिके वीडियो करथिनी केन केन जगह है जे मुई सब ना जानि न एटा तारपरे देखुन एटा गुटे जगह थे हमें उतरी थी एटा झांसी थिला और सेठाने हमर पानी सब सरी जिथिला एटा 8 दिनर वीडियो है और ई टाइम थी ट्रेन रो भी पानी सब सरी जिथिला तो सेने पानी भरबार लागि 10 मिनट अटकीबा कहलिए बेले हमें भी भाबलो हमर बोतल मान के पानी के भर देसु कहि करी आ एटा उतरी थिलु दुई जन उतरी थिलु बाबू हमर थिला ट्रेन थी एटा पानी पुना भर देलु आ जाउछु आ इठाने तो अपने नाश्ता घिनबार लगी अटकी गले बोले हमें वीडियो टिके कर देसी कहली एटा हाँ वीडियो करवार चक्कर थी ट्रेन टिके ढुली जाऊला जगह थी बहुत ही डर लगला संगे संगे चढ़ी गलु एटा तार पर एगो ट्रेन भीतर के पले आसनु एटा वीडियो कर टिके देखुन जगहटा एटा देखुन गोटे जगह थी बहुत मका चाष होता हमर आड़े धान जेंदा करसन आड़े मका और कुसेर सब आड़े चाष होता तो वीडियो टिके कर देसी कहि इटा देखुन चंबल उपत्यका एटा मतलब वीडियो टिके कर देसी कहली आ ई फटे एटा ट्रेन जाउ छे एटा देखुन आ गुटे मक्का बायर एटा हाँ एटा देखुन हमार बाबू काना घिनी छे छना और चॉकलेट आ मुई चॉकलेट के देखली बेले कहनी एटा हमें छुआ बेले खाउथनु अंदाटा कहनी तो मोर लगे भी घिनी दियो कहला एटा घिनी छे तारपर एटा देखुन दुईटा आलू चॉप है अने कहि छे खाइमी कहि करी हमें कहनु ट्रेन रोटा भल ना थे अंदाटा ना खा कहि करी बाकी केंदा करबो दुई दिन टे ट्रेन बसबो बेले आ सब बाहरटा ना खा कहले भी ना चले खाबार के पड़सी दिन तो रोटी तरकारी नहीं करी कामटा चली गला तार आरो दिन तो हमको घिनी करी खाबार के लागला अब हमको पूरा 2 दिन ट्रेन बसबार के लागला गेले पहला 1 बजे दिने बसलु जे आरो दिन हमें रात 12 बजे पहुँचलु आ एटा देखुन आसी गला दिल्ली शहर एठाने दिल्ली शहर स्टार्ट हला देखुन वीडियोटा
ट्रेन टा तो सहर हेकरी नहीं जाए बाकी में किसी भी जगह देखी दिल्ली रहा आटा थिला दिल्ली स्टेशन थिला एटा देखुन एठाने गाड़ी टे अटकिला देखुन वीडियो टे और 2 दिन जे ट्रेन बसनु के ट्रेन थी पूरा बसी बसी बोर लगी जाउथे तो एटा हमें झरका आड़े सब बोले देखु थो आ जेना जेनता टिके भल लागले वीडियो टिके भी करू थो आ हंता करी करी हमर टाइम टा पड़ेला केते बेले हवा से 12 दिन टाइम कहि करी हमें खाली टाइम के देखु थो न जेते बेले देखले आ ट्रेन बसा बहुत पड़ा है हमें केफे भी एते ट्रेन ने बसी थे तो पहला बार है हमर एते झरिया सफर करवार।
ଏଇଟା ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ଆମେ ହରିଦ୍ୱାର रेलवे स्टेशन और टाइम ही था 11:30 हो जाता न। एटा मोर बाबू एटा हाथ के छेकी दे मोटा ना देखा कहीकि से बहुत टेल जासी वीडियो थी आसबार लगी हेती लगी मी तार वीडियो ना आनबार हमरटा आनसी दुई जन कटा पछे तारटा ना आनबार। एटा देखुन दुई जन चली चली जाउथली हम एटा वीडियो करथनी पजेदी देखुन रेलवे स्टेशन केते भीड़ थिला जेना कहो एते राती भी केते भीड़ जे पूरा यात्रा बागी लोग थिले सब आड़े एते रात होता ना फिर भी जना पड़ू थे एते रात है लेखे अब जिते पहुँची गलु टे भल लगला जगह के आसलु कहीकि ट्रेन थी बसी बसी एत बोर लगुए जेना कह केते बेले आसपा से जगहटा बागी लगुए खाली। यहाँ देखुन हमें ऑटो पार्किंग निके पलि आसला ना मैं वीडियो करूँ बेले मत छाड़ी मैंने भागी तारपर पहुँची गलु ऑटो निके यहाँ ऑटो थी बसुछन हमें जी मो रूम निके तारपर यहाँ मैं वीडियो टिके कर देसी कहली बाटरटा यहाँ ऑटो थी बसिक वीडियो करी। तारपर यहाँ आसलु हमें रूम निके आते टायर्ड लगुला ना कहन रात 11 11:30 12 हो जाता न आईठाने हमें रही राति तार पछे सकालू उठिक फिर गलु हमें रामदेव बाबा पाखे। तो यहाँ थी मोर वीडियो ट्रेन जर्नी आपण मानक जदि पसंद आला बेले सब्सक्राइब करदेवे लाइक करदेवे शेयर करदेवे आ वीडियोटा टिके लेट रे जाऊे आ हमें एछन हरिद्वार पहुँची गलु न आम भैसवर भी हरिद्वार न थी ही दौचे से वीडियोटा लेट होती है एत भीड़ जेने कह बिल्कुल वीडियो भी करना हबार कि किसी करना हबार। यहाँ थी मोर ट्रेन जर्नी वीडियोटा भल लगले प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर करदेवे आ देखा फिर गोटे नुआ नेक्स्ट ब्लॉग रे रही। नमस्कार, जय जगन्नाथ, जय माँ समली।